मैसी सो रही है, वो बाहर जाने की ताल में है, लेकिन चीनी बैठा हुआ है तो इसलिए वो डरी डरी सी सहमी सहमी सी बिस्तर के अंदर दुबकी हुई है। सो नहीं रही है, आंखें खुली हैं। चीनी के जाते ही भाग जाएगी एकदम से। हेलो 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 मैसी, निन्नी ना आ रही तुझे? निन्नी निन्नी ना आ रही है? मैसी मैसी